गाइस आज हम लोग टेस्ट करेंगे थ्री फ्लेवर्स। गाइस ये रहे 3 फ्लेवर्स। और गाइस मैंने पिंक वाला एक था वो भी बहुत यम्मी था, मैंने वो कार में खा लिया। सो गाइस फर्स्ट है हॉट एंड सॉसी, एंड गाइस सेकंड है टैंगी टोमेटो, एंड गाइस थर्ड है टैंग पुदीना। सो गाइस चलिए टेस्ट करें। ये गाइस मैं टैंग पुदीना टेस्ट करने जा रही हूँ। और गाइस ये मेरे को बहुत यम्मी लगेंगे शायद, आई थिंक सो। गाइस ये मैं टेस्ट करूँ। वाओ गाइस ये so yummy guys, so yummy, you can't believe, so yummy guys। और गाइस चलिए बाकी का टेस्ट करते हैं। एंड गाइस हॉट एंड सॉसी वाला तो मेरे को बहुत पसंद है, एंड गाइस टैंगी टोमेटो वाला गाइस इतना अच्छा नहीं था। सो बाय गाइस।